वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। देखिए गाइस, ये हमारे खेत का नज़ारा देखिए, चारों तरफ से देखिए। ये सरसों है और देखिए गाइस क्या बढ़िया व्यू मिल रहा है। ऊपर इसके पीले पीले फूल आ रखे हैं, देख सकते हो। ये चारों तरफ आगे खेतों में भी देखिए, वही आगे भी दिख रही होगी। और ये देखिए यहाँ पे देखिए क्या शानदार लग रही है, बहुत ही सुंदर लग रही है। ये देख सकते हो, थोड़े दिन पहले दिखाया था आपको, यहाँ पे ये छोटी छोटी थी तब, और अब देखिएगा ये बहुत बड़ी हो गई है। ये देखिए। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में।